एक ऐसी फोटो जिसे आज तक कोई भी पूरा नहीं देख सका। इस फोटो को देखते देखते आज तक लगभग 4000 से भी ज्यादा लोग मर चुके हैं। स्टार्टिंग में तो ये फोटो बहुत ही ज्यादा नॉर्मल लगती है, लेकिन आगे चलते चलते ये बहुत ही ज्यादा स्कैरी और क्रीपी हो जाती है। तो आप जरा इस फोटो को बहुत ही ध्यान से देखिए, और अगर आप इसे आखिर तक देख लें तो मुझे फॉलो कर कमेंट बॉक्स में जरूर लिखकर बताएं, और इस वीडियो को अपने दोस्त तक जरूर शेयर करें। अगर तुम यहां तक पहुंच गए हो तो मुझे फॉलो करके अपने दोस्त को भेज दो, वो पक्का डर जाएगा।